गाइस वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल। सो गाइस मैं गई थी मॉल में मूवी देखने, तो हम वहाँ पे खाना ऑर्डर किया। तो ऐसे हमने 4 पैक, मतलब हमने जो फूड कॉम्बो ऑर्डर किया था उसमें 4 पैक हमें पॉपकॉर्न के फ्री मिले थे। तो ये ना कुछ इस टाइप का दिखता है, बटर फ्लेवर के थे चारों ही। सो मैं सोच रही कि आज इसको बना ही लेते हैं, पर उसने बोला था कि माइक्रोवेव में ही बनेगी, कुकर में नहीं। सो क्या करा जाए, लेट मी थिंक। क्या कर सकते हैं। हाँ, मैं इसको कुकर में बना दूँगी, बने तो बने, ना बने तो देखी जाएगी भाई साहब फिर। तो गाइस लेकिन उससे पहले ना मुझे ना शॉप पे जाना पड़ेगा, क्योंकि मुझे आलू से एक चीज़ बनानी है। लेकिन क्या, लेकिन कुछ भी नहीं। लेकिन यार मुझे कपड़े चेंज करना है, उससे पहले तो करते हैं कपड़े चेंज। जब ये लंबी सी वीडियो हो जाती है तो मैं बोलते बोलते भूल जाती हूँ कि आखिर मुझे बोलना क्या है। सो चलो भाई, मैं हो गई रेडी, अब चलते हैं। मैं निकल गई और मैं घर आई। शॉप पे ना मैं देख लेना भूल गई, तो मैंने लिया था चीज़ क्यूब, चिली फ्लेक, पास्ता मिक्स और ब्रेड। और आलू वाले की अगर आपको रेसिपी चाहिए ना तो वो मुझे कमेंट में बता दो। सो मैंने रख दिया कुकर गैस पे, और फिर मैंने इसको पैकेट को ना पॉपकॉर्न वाले को ओपन कर लिया। और आप सोच भी नहीं सकते कि डिब्बा निकला। हाँ, मैंने इसको ओपन करके देखा, मुझे पता नहीं था, मतलब इतना छोटा सा डिब्बा एक इतना बड़ा बॉक्स बन जाएगा पॉपकॉर्न के लिए। और उसकी खुशबू इतनी अच्छी थी ना, सस्ते नशे थे, एक नंबर को बता रही हूँ सच में। फिर मैंने इसको कुकर में डाल दिया। सो यार सच बता रही हूँ, उसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार आ रही थी। और मैंने एक्स्ट्रा थोड़ा सा बटर और डाल दिया था, मुझे लगा थोड़ा सा कम है इसके अंदर, वो जमा हुआ था। अब मुझे ये है भाई, इसमें से आवाज़ ही नहीं आ रही जब हम किसी पॉपकॉर्न को, एक्चुअली इतनी वाली पॉपकॉर्न जो येलो येलो की आती हैं उनको जो हम डालते हैं मक्का के दानों को, तो उसमें से ना ऐसे आवाज़ आती है पट चॉइस मैंने। तो मैंने गैस को ऑफ किया और इसमें सीटी आ गई थी भाई साहब, सीटी। और फिर देखा तो हो तो रही थी, तो फिर से मैंने गैस ऑन कर दी और वेट किया कि ये हो रही है, और इसकी खुशबू आने लगी। तो जब मैंने ओपन किया तो भाई साहब ये हो गई। माइक्रोवेव की भी चीज़ अगर बन सकती है गाइस, मैंने बना दिया देखो। और मैंने कुकर से इसमें भरा तो एक आधी मेरे पैर पे गिर गई गरम गरम, और मुझे इतनी तेज लगी भाई साहब गरम गरम, क्या ही बताऊँ। तो इसलिए मैंने चमचे से निकाल के करा उसमें पड़ता। और गाइस ये कैसे होगा, मुझे तो विश्वास ही नहीं होता। माइक्रोवेव की चीज़ें मैंने कुकर में बना दी, भाई साहब मज़ा आ गया। सो ये बॉक्स था ना, ये पूरा भर गया, तो इतना सा बॉक्स वो इतना बड़ा पूरा भर गया था। सो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। सो गाइस बाय बाय, बाद में मिलेंगे नई वीडियो के साथ। सो गाइस बाय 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 बाय।